हरिओम योगीस। बदलते मौसम के साथ सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, शरीर में थकान रहना, गले में टॉन्सिल हो जाना, शरीर कमजोर हो जाना या फिर दूसरी प्रकार की समस्याएं भी होने लग जाती है। ये समस्याएं छोटे बच्चों में ही नहीं बल्कि बड़े लोगों में भी होने लग जाती है और ये समस्याएं तब और भी गंभीर हो जाती है अगर आपके शरीर में पहले से ही कोई स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी हो या फिर शरीर में मौजूद प्रतिरक्षा प्रणाली इम्यून सिस्टम कमजोर हो और आप आलस के कारण कोई भी फिजिकल वर्कआउट नहीं करते हो। इसके कारण ये परेशानी और भी ज्यादा गंभीर हो सकती है। आज हम लोग अभ्यास करने वाले हैं प्राणायाम के साथ बंध का, जिसके अभ्यास से आपके श्वसन से संबंधित जितनी भी संरचनाएं हैं जो श्वसन प्रणाली में मदद करती है वो तो मजबूत बनेगा ही, साथ ही आपके हृदय के स्वास्थ्य के लिए, हार्ट के हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा प्राणायाम है और साथ ही आपके ब्रेन में ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए और साथ ही ब्रेन फंक्शन के लिए बहुत ही अच्छा प्राणायाम है। ये प्राणायाम और ये बंध का अभ्यास आपके इन श्वसन से संबंधित परेशानियों का और बदलते मौसम से संबंधित परेशानियों को लड़ने में आपको मजबूत बनाएगी और साथ ही आपको इन परेशानियों से निकलने में मदद करेगी। तो चलिए अब हम लोग अभ्यास करते हैं सबसे पहले प्राणायाम का। तो इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग अभ्यास करेंगे प्राणायाम का। इस प्राणायाम के अंतर्गत मैं आपको अल्टरनेटिव ऑप्शन भी दूंगी, क्योंकि कुछ कुछ प्राणायाम ऐसे होते हैं जिनको हर कोई अभ्यास नहीं कर पाता और कुछ कुछ सावधानियां हमको उसमें रखनी पड़ती हैं। साथ ही प्राणायाम के अभ्यास के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे बंध के अभ्यास के लिए। ये सारे अभ्यास आपके श्वसन प्रणाली को मजबूत करने के साथ साथ आपके हृदय के लिए भी बहुत अच्छा है, यानी हार्ट हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है और आपके ब्रेन में ऑक्सीजन के लेवल को बढ़ाने में भी मदद करेगा, यानी ब्रेन फंक्शन को इम्प्रूव करने में भी मदद करेगा, शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को भी बढ़ाने में मदद करेगा। आपको जितने भी बदलते मौसम से संबंधित समस्याएं हो रही है उनके लिए आपको मजबूत बनाकर उन परेशानियों से आपको निकलने में मदद करेगी। तो हम लोग सबसे पहले बढ़ते हैं प्राणायाम के अभ्यास के लिए। तो प्राणायाम का अभ्यास हम लोग सबसे पहले एब्डोमेन ब्रीथ के साथ करेंगे। कोई भी प्राणायाम का अभ्यास हो, चाहे ब्रीदिंग टेक्निक का अभ्यास हो, आप कपालभाति या फिर एब्डोमेन ब्रीथ के साथ प्राणायाम का अभ्यास का स्टार्ट कीजिए। इससे क्या होता है, हर कोई कपालभाति नहीं कर पाता, क्योंकि जिनको उच्च रक्तचाप है आप कपालभाति तो नहीं करा सकते, लेकिन एब्डोमेन ब्रीथ ऐसा टेक्निक होता है जिसको हर कोई अभ्यास कर सकता है। तो हम लोग सबसे पहले आगे बढ़ेंगे एब्डोमेन ब्रीथ साथ ही कपालभाति के लिए। तो जिन लोग कपालभाति नहीं कर सकते वो मेरे साथ एब्डोमेन ब्रीथ भी करना, जिन लोग एब्डोमेन ब्रीथ नहीं करना चाहते और कपालभाति कर सकते हैं उन लोग मेरे साथ कपालभाति भी करना। तो चलिए एब्डोमेन ब्रीथ के लिए आप अपने राइट वाले पाम को चेस्ट के ऊपर रखेंगे, लेफ्ट वाले पाम को अपने एब्डोमेन के ऊपर रखेंगे, पूरे हाथ को अच्छे से फैलाते हुए और सांस धीरे धीरे भरते हुए क्या करना, अपने पेट को फुलाना। सांस धीरे धीरे छोड़ते हुए पेट को अंदर पचकाना। और कपालभाति में आप अपने हाथों में चिन्ह की मुद्रा, आप कोई सा भी आसन चयन कर सकते हैं। पैर को लंबा करके बैठ सकते हैं या फिर आप पैर को फोल्ड करके बैठ सकते हैं, चेयर, सोफा, गद्दे में। आप जैसे भी प्राणायाम का अभ्यास करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग हाथों में चिन्ह की मुद्रा लगाएं। कपालभाति फोर्सफुली एक्सेल करना है, हमको इनहेल का बिल्कुल पता नहीं चलेगा, हम बस एक्सेल पे ध्यान देंगे और अपनी सजगता के अनुसार फोर्सफुली एक्सेल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करेंगे।
कंटिन्यूअस का अभ्यास कीजिए। थोड़ी देर बाद अभ्यास करने के बाद वापस आएंगे। पेट फुलाइए, सांस अंदर भरिए, पेट पचकाइए, सांस बाहर छोड़िए। आएंगे सभी वापस। 2 से 3 मिनट तक एब्डोमेन ब्रीथ या फिर कपालभाति का अभ्यास करने के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे अगले प्राणायाम के लिए। अगला प्राणायाम हम लोग करेंगे सूर्यभेदी प्राणायाम। सूर्यभेदी प्राणायाम जिसमें हम अपने राइट वाले नासिका से सांस को अंदर भरते हैं और आप अगर रोकना चाहे तो यथाशक्ति सांस को अंदर रोकते हैं, फिर अपने लेफ्ट वाले नासिका से सांस हमको बाहर छोड़नी होती है। इस दौरान हमको अपना सारा ध्यान सूर्य की ओर रखना होता है। इससे हमारे शरीर में सूर्य की जो गर्मी होती है, जो सूर्य की ऊर्जा होती है, वो हमारे शरीर में बढ़ता है। और अगर आपको कफ दोष हो रहा है, बार बार सर्दी, जुकाम, टॉन्सिल की समस्या हो रही है, तो इन समस्याओं से लड़ने में आपको मदद करती है सूर्यभेदी प्राणायाम। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन लोग बहुत ज्यादा गर्म प्रवृत्ति के होते हैं, को जिनके पेट में छाले हैं, जिनके मुंह में बहुत ज्यादा छाला है या फिर एसिडिटी की समस्या है, उन लोगों को इस प्राणायाम को नहीं करना होता। तो इसकी जगह में वो कर सकते हैं अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम जिसमें हम लेफ्ट वाले नॉस्ट्रिल से सांस अंदर भरकर राइट वाले नॉस्ट्रिल में छोड़ते हैं, फिर राइट वाले नॉस्ट्रिल से सांस अंदर भरकर लेफ्ट वाले नॉस्ट्रिल में सांस छोड़ते हैं। ये प्राणायाम मैंने इसका संक्षिप्त वीडियो बनाया हुआ है, मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी शेयर कर दूंगी। और जिनको पता है वो मेरे साथ में जब हम सूर्यभेदी प्राणायाम का अभ्यास कर रहे हैं उसी समय अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास साथ में कर सकते हैं, जिनसे आपका अभ्यास पूरा हो सके। तो चलिए अभ्यास के लिए फिर से हम लेफ्ट वाले हाथ में चिन्ह की मुद्रा, राइट वाले हाथ में विष्णु की मुद्रा, या तो फिर आप अपने 2 उंगलियों को अपने दोनों आईब्रो की ज्वाइनिंग से थोड़ा सा ऊपर रख सकते हैं और अपनी सारी सजगता अपने सांसों पे थंब और रिंग फिंगर का यूज करेंगे नासिका को खोलने और बंद करने के लिए। राइट वाले नॉस्ट्रिल पे रखेंगे हम लोग थंब को और रिंग फिंगर को रखेंगे हम लोग लेफ्ट वाले नॉस्ट्रिल पे। सांस लेना शुरुआत करेंगे हम लोग, अंगूठा उठाएंगे और राइट वाले नॉस्ट्रिल से। तो पूरी सांस अंदर लीजिए, आप अगर सांस रोकना चाहते हैं तो सांस रोक कर रखिए, और सांस नहीं रोक पा रहे हैं तो जितना देर आपने सांस लिया उतनी देर रोकने के बाद आप लेफ्ट वाले नॉस्ट्रिल से सांस छोड़िए। फिर से राइट नॉस्ट्रिल से सांस अंदर, आप उतनी ही देर तक सांस रोकिए और उतनी ही देर आप सांस छोड़ने में लगाना। सांस छोड़िए, अगर आप काउंटिंग के साथ करना चाहते हैं तो मैं 5 सेकंड काउंट करती हूँ। 5 सेकंड सांस लेने के लिए, 5 सेकंड रोकने के लिए, 5 सेकंड सांस छोड़ने के लिए। चलिए शुरुआत कीजिए। रोक के रखिए 5 सेकंड, सांस छोड़िए, सांस अंदर लीजिए 5 सेकंड। 1 2 3 4 5, सांस रोकिए 5 सेकंड। 1 2 3 4 5, सांस छोड़िए 5 सेकंड। 1 2 3 4 5, सांस लीजिए 5 सेकंड। 1 2 3 4 5, सांस रोकिए 5 सेकंड। 1 2 3 4 5, सांस छोड़िए लेफ्ट से। 1 2 3 4 5, राइट इनहेल। 1 2 3 4 5, होल्ड। 1 2 3 4 5, एक्सेल लेफ्ट। 1 2 3
4, 5. Inhale, right. 1, 2, 3, 4, 5. Hold. 1, 2, 3, 4, 5. Exhale left. 1, 2, 3, 4, 5. Inhale, right. 1, 2, 3, 4, 5. Hold. 5, 4, 3, 2, 1. Exhale left. 1, 2, 3, 4, 5. Inhale, right. 1, 2, 3, 4, 5. Hold. 1, 2, 3, 4, 5. Exhale left. 1, 2, 3, 4, 5. अब धीरे से वापस आ जाइए। सांस भरिए, फिर सांस बाहर छोड़िए। फिर से पूरी सांस भरते हुए पेट फुलाइए और सांस छोड़ते हुए बाहर अंदर पेट को पचकाइए। सांस भरते हुए पेट को बाहर फुलाना। जब आप सांस छोड़ेंगे तो धीरे धीरे पेट को अंदर पचकाना। सारी सजगता अपनी सांसों के प्रति, अपने शरीर के प्रति। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे अगले अभ्यास के लिए। तो अगला अभ्यास हम लोग करने वाले हैं जलांधर बंद। जलांधर बंद, जिसके बारे में मैंने विस्तृत वीडियो एक बनाया हुआ है। ये आपके कफ, साथ ही टॉन्सिल और लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाने में मदद करती है। तो हम लोग अब क्या करेंगे, अपने हाथों को घुटने के ऊपर रखेंगे। आप सुखासन, पद्मासन, किसी भी आसन में बैठ सकते हैं। अब हम यथाशक्ति सांस अंदर लेंगे, जितना आप ले सकते हैं। दोनों नासिका से सांस अंदर भरेंगे। सांस भरने के बाद सांस भरते भरते ही साथ में हम अपने कंधे को ऊपर उठाएंगे। कंधे को उठाते उठाते सांस भरते हुए स्पाइन सीधी करेंगे। सांस जब आप पूरी भर लेंगे तब धीरे से अपने चिन को आप नीचे करेंगे। चिन को नीचे करने के बाद आप एक लॉक लगाएंगे और इस लॉक के माध्यम से आप सांस को जितनी देर तक रोक सकते हैं, यथाशक्ति सांस को अंदर भरकर रोकेंगे। जब आपसे सांस छूटने वाली रहेगी तो आप अपने सिर को सीधा करेंगे। सिर सीधा करने के बाद धीरे धीरे दोनों नासिका से सांस को छोड़ते जाएंगे। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं जलांधर बंद के अभ्यास में। तो जलांधर बंद के लिए दोनों हाथ अपने घुटने पे, सांस भरेंगे, इनहेल, चिन को लॉक, रोक के रखिए। जितनी देर तक आप रोक सकती हैं बंद लगाकर रोक के रखिए। आप पहले धीरे धीरे करके छोटा बंद लगाने का अभ्यास करेंगे अगर आप अभ्यास में नए हैं, और जब वापस आएंगे तो अपने सिर को सीधा करेंगे और धीरे धीरे दोनों नासिका से सांस को बाहर छोड़ेंगे। अब इसमें आपके लिए मैं काउंटिंग करूंगी, आप साथ में बंद का अभ्यास करेंगे। मेरी काउंटिंग में जिन लोगों का बंद अच्छे से लग जाता है या फिर छोटा भी लगता है तो कोई बात नहीं, मेरी काउंटिंग पूरे 1 मिनट तक रहेगी, जिसमें आप यथाशक्ति अपनी सांस को रोक कर रखिएगा। सांस अगर छूटने वाली रहेगी तो सिर को सीधा करते हुए सांस को छोड़ते जाइएगा। तो चलिए अभ्यास की शुरुआत कीजिए। सांस भरिए, हाथ घुटने के ऊपर, कंधा उठाइए। सांस भरते भरते इनहेल, रोकिए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42,
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60। धीरे धीरे करके वापस आते जाएंगे। सांसों की गति को सामान्य होने देंगे। सांस अंदर लेंगे, सांस बाहर छोड़ेंगे। सांस अंदर लेंगे, सांस बाहर छोड़ेंगे। इसी प्रकार से अगर आप कपालभाति को 2-2 मिनट करके 2 राउंड करते हैं, बीच में थोड़ा सा ब्रेक लेकर के, साथ ही आप सूर्यभेदी को 4 से 5 मिनट तक करते हैं और साथ ही आप अगर जलांधर बंद का अभ्यास 4 से 5 मिनट तक करते हैं तो 15 मिनट का अभ्यास भी सफिशिएंट होता है आपके श्वसन, आपके परिसंचरण, साथ ही आपकी पूरे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाने के लिए। तो ये रहा आज का यही तक का अभ्यास। हम लोग आप लोगों से मिलते हैं नए अभ्यास के साथ नए वीडियो में। आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ये उन लोगों तक जरूर शेयर करें जिन लोगों को अभी बदलते मौसम के साथ ये परेशानियां होनी शुरू हो गई हैं। और साथ ही आप घर बैठकर जरूर इसका अभ्यास करें। और अगर आप रोजाना अभ्यास करना चाहते हैं तो हमारे साथ आप ऑनलाइन ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें अभी नई बैचेस भी स्टार्ट हो गई है और बाकी बैचेस में भी हमने ज्वाइनिंग फिर से ओपन किया हुआ है, लेकिन हमारे पास लिमिटेड सीट है, जिसके बारे में जानकारी आप मेरे व्हाट्सएप में मुझे मैसेज भेजकर जान सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मैं आपको वीडियो के अंतर्गत भी बताऊंगी और साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन में भी शेयर कर दूंगी, जिनसे आप उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो आप लोगों से हम लोग मिलते हैं नई जानकारी के साथ मेरे अगले वीडियो में। हरिओम।